होगा अगर पिस्तौल से गोली दीवार पर चलाई जाए, मैं बताऊंगा। लेकिन उससे पहले अगर आपने भी पिस्तौल को देखा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करो। देखो, अगर आप ईंट की दीवार पर पिस्तौल से गोली चलाते हैं तो दीवार की मजबूत ईंटें गोली की ताकत को रोक लेती है। इससे गोली छपी हो जाती है और दीवार पर केवल एक छोटा सा निशान बनता है, लेकिन दीवार के आर पार नहीं जाता। लेकिन अगर आप एक ताकतवर राइफल का इस्तेमाल करते हैं तो उसकी गोली बहुत तेज चलती है और दीवार पर ज्यादा जोर से टकराती है। इस तेज गति और ताकत की वजह से गोली ईंट को तोड़ सकती है और दीवार के आर पार जा सकती है।